सांस लो, छोड़ो। ठीक हो सर? पकड़ के रखो सर। साइड है। एकदम मैं गाजियाबाद वसुंधरा में रहता हूँ। सर आप क्या काम करते हैं? मेरा आईटी का काम है, सिस्टम बेस्ड काम है मेरा, सारा दिन सिटिंग का जॉब है मेरा। सो ये आपकी जो प्रॉब्लम है इसके बारे में कुछ बताएं सर। मेरे को 3 साल से बैक में पेन था और बैक के साथ साथ मेरे आगे ग्रोन एरिया में, और ये ग्रोन एरिया से पूरे लेग में ज़्यादा था। 3 साल से मैं ट्रीटमेंट ले रहा हूँ। मैंने ऑल ओवर जितना हो सकता था, जिसने जहाँ बताया मैं वहाँ गया, देहरादून गया, कानपुर गया, मतलब दिल्ली में जितना हो सकता, अपने गाजियाबाद में जितना हो सकता, सब जगह मैंने दिखाया। आयुर्वेदिक, हेमोपैथिक, जो भी मेडिसिन होती थी सब मैंने मेडिसिन ली, बट मुझे कोई आराम नहीं हो रहा था। फिर मैंने सर का फेसबुक पे वीडियो देखा, सोचा मैंने जाता हूँ एक बार सर के पास भी ट्राई करता हूँ। पर सर के पास गया और मैंने फर्स्ट सिटिंग ली, सेकंड ली। जैसे जैसे मेरी सिटिंग बढ़ती गई तो मुझे थोड़ा आराम होना शुरू हो गया। पहले मैं सीधा लेट भी नहीं पाता था, सो भी नहीं पाता था, पूरी रात दर्द रहती थी। अब क्या है, मैं रात को आराम से सो जाता हूँ, सुबह उठता था बहुत पेन होता था, अब बहुत तो नहीं, काफ़ी पेन कम हो चुका है। अब 3 साल से था, काफ़ी मुझे अब रिलैक्स हो चुका है। सर हुआ कैसे था ये आपको? अब हुआ कैसे था ये तो मुझे भी नहीं पता चला। लॉकडाउन में मुझे घर पे हुआ था। अब सिस्टम पे काम करते थे, कभी लेट के काम कर लिया, कभी बैठ के कर लिया। सेटिंग की जॉब थी, सिटिंग लगातार बैठे रहने की वजह से इनको ये प्रेशर आया, जिसकी वजह से इनको डिस्क बंद हुआ और नर्व पे कंप्रेशन आने लगा, उनके पैरों तक पेन जाने लगा। ठीक है, थैंक यू। थैंक यू सर।